मुश्किलें अभिन्न अंग हैं जीवन का, ये सभी के जीवन में आती हैं। सावधान रहना, जीवन जीना व मुश्किलों में सोचना ये हमें सिखलाती हैं। ये हमारा साक्षात्कार हकीकत से करा हमें आगे बढ़ाती हैं। सत्य है मुश्किलें सभी के जीवन में आती हैं। तुम्हारी हिम्मत व तुम्हारे हौसले कहां पहुंच दम तोड़ते हैं। फर्क पड़ता है इससे कि हम विपत्ति में कहां तक दौड़ते हैं। तुम्हारा समाज, तुम्हारे गुरु, तुम्हारे आदर्श तुम्हारे हौसलों की उड़ान तय करते हैं। वीरों को समस्या का सामना करना स्वीकार्य होता है, ना कि वो कायरों की भांति डरते हैं। वीर बनो, तुम क्यों डरते हो? ज्ञात नहीं इतिहास बुजुर्गों का, जो तुम आज बैठकर रुदन करते हो। याद करो उस हैमू को जो अकबर की सेना को धूल चटा, 3 वर्षों में 22 युद्ध जीता था। सिंहनी मां ने सिंह जना व स्वर्णिम इतिहास रचयिता था। कितनी थी आंधी चली, कितने तूफान थे आए, किंतु सत्कर्णी सा वज्र कहां जिसे कोई भेद ना पाए। ईश्वर की भक्ति करी वह श्रेष्ठ कर्म का करता था। वह जब उतरता था रण में वो सिंह, तब ना वो युद्ध के किसी परिणाम से डरता था। इतना बड़ा इतिहास है अपना कि जितने मुझ पर प्रश्न नहीं। अरे कर्म करो, आवश्यक है तुम बैठ कर करो रुदन नहीं। एक था तात्या टोपे, जिसने स्वराज दिलाने को अपनी जवानी लगाई थी। वह दूसरा मंगल पांडे, जिसने लाखों दिलों में आजादी की अलख जगाई थी। विजय हो चाहे ना हो, किंतु तुम्हारे हौसले बड़े होने चाहिए। तुम तब करो इतना कि ईश्वर सदा तुम्हारे पक्ष में खड़े होने चाहिए। अरे खुद सोचो, तब उनके सामने वो परिस्थिति आसान रही थी क्या? गुलाम देश में जन्म मिलना किंतु आजादी हेतु संघर्ष तक न करना, यह बात सही थी क्या? उन्होंने वह कर्म करा जो आवश्यक था। वो थक हार कर बैठ नहीं गए थे, वो टकराए थे परिस्थितियों से। अपनी मातृभूमि हेतु वो हालातों को देखकर डर नहीं गए थे। उस बालक को तो याद करो जिसने कर्म श्रेष्ठ कर दिखलाया था। तजुर्बा उम्र अलग है, दोनों साबित कर दिखलाया था। 17 वर्ष की आयु उसकी, उसने शासन का विस्तार किया। माधवराव पेशवा, जिसने कार्यभार को हाथ लिया, वह जो कार्य जब हाथ लिया उसने वह कार्य उत्कृष्ट बार बार किया। उस वीर का भी स्मरण करो, 41 युद्ध लड़ा था जो जिसे कोई हरा ना पाया था। बाजीराव पेशवा नाम पूरे भारत को एक ध्वज नीचे लाया था। सूर्य सा तेज ले मस्तक पर उसने सिंह सी दहाड़ भरी। मातृभूमि को मुक्त करा उसने, विजय श्री स्वीकार करी। जो छोड़ोगे अपनी जड़ों को तो तुम ही नुकसान उठाओगे। अपनों का इतिहास भुला दूसरों से मुंह की खाओगे। हौसले कमजोर होंगे तुम्हारे, ना खुद कुछ सोच पाओगे तुम। बड़ों का अपमान करोगे तो दूसरों से बुद्धि पाओगे। क्यों मूर्खों का अनुसरण करते हो? इतनी सुंदर भाषा अपनी, क्यों इसे बोलने में शर्म महसूस करते हो? दूसरों की भाषा व सोच का कभी अनुसरण ना करना तुम। स्वयं को बलवान बना बाज सी उड़ान भरना तुम। प्रथम सदा गीता को रखना, चलन से न चल जाना तुम। ईश्वर को प्रणाम कर बाबा के चरणों में शीश धरना तुम। उस रानी को भी याद करो जिसने दुर्गा का रूप धरा था। धूल चटाकर अंग्रेजों को सदावार डंके की चोट पर करा था। मध्य एशिया में नाम बनाया, ले हाथ ध्वज था नाम उठाया। वीरों में महावीर बनावो, तदुपरांत ललितादित्य ने सम्मान कमाया। आज सर्वश्रेष्ठ भूमि जग की पिछड़ती ही चली जा रही है। चीख रही है बार बार, किंतु ना जाने क्यों ना तुम तक आवाज आ रही है। क्या करने में मग्न हो प्यारे, क्यों इसको रुलाते हो? ना श्रेष्ठ कर्म तुम कर पाते व खुद को उस भूमि का बतलाते हो। अरे शर्म करो, धिक्कार है, इसी को जीवन कहते हो तुम। मातृभूमि के सुपुत्र बनो व बुजुर्गों का करो सम्मान। गौरव को बढ़ाना ना करना, इसको शर्मिंदा तुम। भारत माता है अपनी, जिसकी हम सभी संतान हैं। जो कहो शरीर तुम इसको, तो हम सब इसकी जान हैं। यही हमारा मान है, हमारे कर्मों से बढ़ती प्रतिष्ठा इसकी, व यही हमारा अभिमान है। एक दूसरे से प्रेम करो, अखंड भारत की धरो नींव। गुरुकुल की शरण चलो और करो शास्त्रों का सम्मान। पुनः एक ऐसा राष्ट्र बना दो जो हो श्रेष्ठता की पहचान। गुरुओं की सेवा करो और पीरों को प्रणाम। जो इतना ही कर बैठे तुम, तो फिर उठ जाएगा नाम। सफलता का मार्ग संघर्ष की सीढ़ियों से होकर जाता है। चलते तो हैं लाखों इस पर, किंतु कोई निडर वीर हटी ही कठोर तप कर शिखर तक पहुंच पाता है। तब वह संसार में नायक कहलाता है। बतलाता है संघर्ष वो अपना, व लाखों दिलों का प्रेरणा स्रोत बन जाता है। फिर एक दिन आता है वह वैकुंठ चला जाता है। समय चलता है आगे, वह चलता ही चला जाता है। जो जब जब चलता है उस मार्ग पर, वो उसे याद कर कदम बढ़ाता है। जो सीख लो यह सीख बुजुर्गों से, तो तुम भी आगे जाओगे। जग में रच इतिहास नया, अरे तुम भी अमर हो जाओगे।
जो ना सीखे तुम, जो ना उनसे संस्कार तुम पाओगे, करता देखोगे किसी गोरे को व फिर उसके गुणगान तुम गाओगे। करता देखोगे किसी गोरे को व फिर उसके गुणगान तुम गाओगे। ध्यान रहे। जय श्री परशुराम।